ये लड़की इस लड़के को आइसक्रीम खिला रही होती है, तभी आइसक्रीम इसकी टी शर्ट में चली जाती है और ये लड़का चिल्लाने लगता है। ये देखते हैं कि ये बंदा पूरी बर्फ के अंदर ही लेटा हुआ है। ये लड़का फिर जाता है और इस लड़की को अपने ऊपर ट्यूबलाइट को फोड़ने के लिए कहता है।